करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एप्पल एयरपॉड्स की। ये एक ऐसी डिवाइस है जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी जब ये नई नई आई थी। बहुत दुनिया इसको यूज़ करती थी, बड़े बड़े स्टार्स इसको यूज़ करते थे और अपने कानों में लगा के ऐसे ऐसे करते थे ताकि लोग आपको नोट करें कि आपने एयरपॉड्स पहने हुए हैं और आप अमीर बंदे। हर बंदा ये चाहता था मैं अपनी किडनी बेच दूँ, मैं अपने जो है ना वो कान ही बेच दूँ, लेकिन मैं एयरपॉड्स ले लूँ। आज 2021 हो गया है, ये आए थे काफ़ी पहले, लेकिन आज भी इनकी डिमांड उतनी है और इनकी प्राइस जो है वो आसमान पे ही है। 24,500 रुपये के मैंने लिए रावलपिंडी से। तो आइए चेक करते हैं कि क्या ये इतनी वर्थ है इनकी कि इस प्राइस पॉइंट को जस्टिफाई कर सकें। एक दो चीज़ें अच्छी जो इसमें मुझे लगी हैं कि इसको अगर मैं केस को ओपन करता हूँ और अगर मेरे पास एप्पल की डिवाइस है तो मैं इसको यहाँ से सिंपल ओपन करूँगा और ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा मेरे आईफोन के साथ। तो वो बड़ा सीमलेस सा एक्सपीरियंस है। आपको फ़ोन निकाल के ब्लूटूथ ऑन करके उसको कनेक्ट पे क्लिक करके कनेक्ट नहीं करना पड़ता, एंड देन यू हैव टू स्विच टू अनदर डिवाइस। सो आई ऑल्सो हैव अ मैकबुक एयर। अगर मैं इसको यहाँ से इसी तरह ओपन करता हूँ मेरे फ़ोन से तो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। फिर मैं अपने मैकबुक एयर पे जाऊँगा एंड जस्ट कपल ऑफ क्लिक्स, मुझे सिर्फ वहाँ से वॉल्यूम पे के बटन पे क्लिक करके वहाँ से एयरपॉड्स को चूज़ करना पड़ेगा और ये ऑटोमेटिकली मेरे मैकबुक से कनेक्ट हो जाएगा। तो वो बड़ा सीमलेस एक्सपीरियंस, तो यूज़र एक्सपीरियंस है वो बहुत ही अच्छा है। बैटरी लाइफ की अगर मैं बात करूँ तो बैटरी लाइफ इसकी काफ़ी बेहतर है। मतलब अगर मैं एक दफ़ा इसको फुल चार्ज करता हूँ तो केस अलग से चार्ज होता है और केस के अंदर जो आप एयरपॉड्स डालते हैं वो अलग से चार्ज होते हैं। तो अगर मैं इसको केस के अंदर रख के छोड़ दूँ तो कुछ टाइम तक ये चार्ज हो जाते हैं। उसके बाद मैं इनको जब यूज़ करना स्टार्ट करता हूँ तो अगर मैं फॉर एग्जांपल किसी जूम मीटिंग में बैठा हुआ हूँ या अपने गूगल हैंगआउट्स की किसी मीटिंग में बैठा हुआ हूँ तो मैं तकरीबन 3 घंटे के अराउंड ये चल जाते हैं। तो विच इज़ प्रीटी गुड, काफ़ी अच्छा टाइम है। उसके बाद ये भी होता है कि अगर आप इसकी मज़ीद बैटरी यूज़ करना चाहते हो तो एक को निकाल के आप अपने कान में लगा लो और दूसरे वाला जो है वो इसके अंदर रहने दो, तो ये दूसरा वाला चार्ज होता रहता है। उतनी में आप ये यूज़ कर लो, जब इसकी चार्जिंग ख़त्म हो जाए तो ये यूज़ कर लो। आप जब इसको कान में लगाते हो तो बहुत ही ईजीली फिट हो जाता है। और मुझे जो है वो इन ईयर्स जो एयरपॉड्स होते हैं वो ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए मैंने प्रो नहीं लिए, मैंने ये लिए हैं। उसकी 2-3 रीज़न्स हैं। एक तो प्रो या एयरपॉड्स 2 जो हैं उनमें और ये जो मैंने लगाए हुए हैं इनमें इतना ख़ास फ़र्क है नहीं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। बैटरी लाइफ का थोड़ा बहुत डिफरेंस है। हाँ, प्रो में कुछ फ़ीचर्स ऐसे हैं जिसकी वजह से शायद आप यू मे वांट टू स्विच टू प्रो,
बट आई डेंट फाइंड दोज अ रीज़न कि मैं उसके ऊपर जाके इतना पैसा लगा के 40-50 हज़ार रुपये लगा के उसी तरह के एयरफोन्स ख़रीद लूँ, उसी तरह के एयरपॉड्स ख़रीद लूँ जो मैंने अभी लगाए हुए हैं। तो इसमें कुछ ज़्यादा ना साउंड क्वालिटी का डिफरेंस है, ना बैटरी लाइफ का हल्का फुल्का डिफरेंस है, बट वर्थ नहीं है। तो अगर आप यूज़ करना चाह रहे हो, अपने पर्सनल यूज़ के लिए लेना चाह रहे हो, और अगर आपको लगता है कि साउंड क्वालिटी आपके लिए मैटर करती है, तो आई थिंक अगर एप्पल के एयरपॉड्स लेने हैं तो फिर वन के साथ जाओ, जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, रेकमेंड करूंगा। अभी भी आई डोंट थिंक कि एप्पल एयरपॉड्स प्रो पे जाना वर्थ है मेरी पर्सनल ओपिनियन में। बाकी आपकी मर्ज़ी है, अगर आपका स्मगलिंग का बिज़नेस है, अगर आपके पास बहुत पैसा है जो कि आपने कहीं ना कहीं लगाना है, तो फिर आप बेशक जाओ और एयरपॉड्स प्रो ले लो, कोई मसला नहीं है, ले लो। इसके साथ आप लाइटनिंग केबल यूज़ करते हो तो इसमें जो है वो टाइप सी अवेलेबल नहीं है। जैसे मेरे पास अभी जो मैं अपना पर्सनल यूज़ कर रहा हूँ फ़ोन, वो सैमसंग का फ़ोन है, तो मुझे इसके लिए केबल अलग से रखनी पड़ती है अपने पास यहाँ पे, और अगर ये इसकी चार्जिंग ख़त्म हो जाए तो वो वाली केबल अनप्लग करके उसी अडाप्टर में वो केबल प्लग इन करनी पड़ती है, और फिर उसके बाद इनको चार्ज करना पड़ता है। दैट्स अ हैसल। अगर इसके साथ टाइप सी केबल हो जाती तो बहुत बेस्ट हो जाता है, लेकिन एप्पल चूँकि अपनी फ़ोन्स के साथ, अपनी डिवाइसेस के साथ लाइटनिंग केबल ज़्यादा यूज़ करता है, तो इसलिए आई थिंक उन्होंने लाइटनिंग की ऑप्शन दी है। इसके बैक पे एक बटन होता है, छोटा सा बटन है, आई डोंट नो इफ़ यू कैन सी इट, आई डोंट नो इफ़ माई कैमरा फोकसेस, बट इसके साथ एक छोटा सा बटन है, और ये बटन होता है यूज़ पेयर करने के लिए। आप इसको बटन को प्रेस करके, इसको सबसे पहले जब आप किसी भी डिवाइस के साथ पेयर करते हो तो ये बटन प्रेस करके रखते हो, और ये जो अंदर एक आपको ग्रीन लाइट, ये लाइट नज़र आ रही है, इसका कलर वाइट हो जाता है और ये ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाती है स्लोली। उसके बाद यू नो कि आप इसको, अब ये पेयरिंग मोड में आ गया, उसके बाद आप इसको पेयर कर सकते हो। तो दिस वॉज द रिव्यू ऑफ द एप्पल एयरपॉड्स। If you like the video, do like, subscribe, comment, share, all those good things. And do let me know any suggestions that you have for improvement in these videos, and I'll try my level best to do the best I can to provide you with the best quality content. Thank you. Have a good one. Bye.